सो ये गाइस कैसे हैं सभी लोग, आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो होने वाली है स्ट्रेचिंग की। बेसिकली जो भी लोगों को अपने नीज़ में, मतलब मेरे जिम में काफ़ी लोग हैं जो मुझसे पूछना चाह रहे थे कि जो कि नीज़ में टक टक की आवाज़ आती है, टक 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 टक, जैसे वो स्क्वाट्स करते हैं या फिर चलते हैं तो उन्हें टक टक की आवाज़ आती है, तो वो कैसे हम दूर कर सकते हैं, वो उस चीज़ के लिए मैं ये वाली वीडियो बना रहा हूँ। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि 2-4 ऐसी एक्सरसाइज के आप जो आप कर सकते हैं ताकि आपकी वो जो टक टक की आवाज़ है वो गायब हो जाए। और मैं आपको पहले इस वीडियो में बताना चाहता हूँ कि जिनको टक टक की आवाज़ आ रही है और साथ में उसमें पेन भी हो रहा है नी में, तो उसके लिए भाई आप जाना चाहोगे एक डॉक्टर के पास, तो आपको डॉक्टर के पास जाना है उसके लिए। और अगर आपको उसमें पेन नहीं हो रहा है, अगर आपकी नी में पेन नहीं है, तो फिर आप उसको स्ट्रेचिंग से ही ठीक कर सकते हो। तो बेसिकली 2-4 एक्सरसाइज है जो मैं आपको बताऊँगा और स्ट्रेचिंग की, जिससे आपका जो नी का पेन है वो एकदम सही हो जाएगा। तो इसमें मतलब 2-4 योगा के पोस्चर हैं वो भी इंक्लूड होते हैं, तो आप इसको एज अ योगा मान लो या फिर एज अ स्ट्रेचिंग मान लो, वो आपका वो है। तो अपना कैमरा का एंगल हो चुका है सेट। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा था कि ये चीज़ मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोज़ में बता चुका हूँ, लेकिन मैं दोबारा बता देता हूँ। जो मैं आजकल प्रोटीन यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम है फ्यू1 वे मैक्स, और इसका एक आइसोलेट वर्जन भी आता है, मैं वो भी इस्तेमाल करता हूँ। एक महीना मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, दूसरे महीने वो वाला इस्तेमाल करूँगा। तो इस प्रोटीन की सबसे अच्छी खास बात मुझे लगती है कि इसमें 27 ग्राम प्रोटीन मुझे मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और साथ में काफ़ी बजट फ्रेंडली है, मतलब आपको ये कितना 1800 से 2000 रुपये की रेंज में मिल जाता है आपको 1 किलो का पैकेट, जो कि बहुत अच्छा है। और ये चॉकलेट फ्लेवर है जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, चॉकलेट फ्लेवर मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है। आप इसको क्या करो, 200 ml से 250 ml के पानी में मिलाओ और अपने वर्कआउट के बाद पियो, और ये आपकी मसल रिकवरी के लिए हेल्प करेगा। जो हमारी मसल ब्रेक डाउन होती है वर्कआउट करते हुए, जैसे मैं बाइसेप को वर्कआउट कर रहा हूँ, मेरी मसल ब्रेक डाउन हुई, तो उसको रिपेयर करने में ये प्रोटीन मेरी मदद करेगा। ऊपर से ये ट्रस्टिफाइड प्रोटीन है, इसका मतलब ये है कि ट्रस्टिफाइड सर्टिफिकेशन से अप्रूव हुआ है। उसका मैं लिंक मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाके चेक करो। और साथ में प्रोटीन का लिंक भी मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, चेक करो, अच्छा लगता है तो खरीदो। भाई का कोड भी यूज करना मत बोलना, भाई का कोड है कार्तिकेय FO और आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो अब करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। अपनी वीडियो में बस यही है कि जो मैं आपसे बता रहा था कि अगर आपको टक टक की आवाज़ आ रही है आपकी नीज में, तो आपको 2-4 एक्सरसाइज है जो आप स्ट्रेचिंग कर सकते हो, जिससे आपका टक टक की आवाज़ होनी बंद हो जाएगी। अगर आपको इसमें दर्द है तो आप डॉक्टर को दिखाओ, मैं वही सजेस्ट करूँगा। तो बेसिकली एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा सिंपल है। आपको क्या करना है, ऐसे बैठना है, अपनी नी को खोलना है, अपनी नी को अपने हाथ से ऐसे करके पकड़ना है, दूसरा हाथ अपने एल्बो पे रखना है और नीचे झुक जाना है, और अपनी जो नी है इसे स्ट्रेट ही रखना है, इसे बेंड नहीं करना। ऐसे करके होल्ड रखना है आपको, जितने देर तक आप होल्ड रख सकते हो। आपके जिस भी पैर में ऐसी, जिसमें आपकी नी में दर्द है, वो वाली नी का आप ये करो। और उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो नी है इसको ऐसे मोड़ना है और मोड़ के चिपका लेना है और थोड़ा ऊपर उठाने की कोशिश करनी है, जैसे मैं कर रहा हूँ ना ऐसे, और ये ऊपर उठा के रखना है थोड़ी देर। ये हो गई हमारी दूसरी स्ट्रेचिंग। तीसरी स्ट्रेचिंग क्या है, तीसरी स्ट्रेचिंग में आपको ये जो नी है इसको ऐसे कर लेना है और ऐसे होके बैठ जाना है, या फिर आप इसको वज्रासन में ही बैठ सकते हो, जो कि बहुत ही ज्यादा सिंपल है। ऐसे करके आप वज्रासन में बैठोगे तो आपके नी का जो पेन है ये चला जाएगा। मतलब पेन तो नहीं जाएगा खैर, पर लेकिन जो टक टक की आवाज है वो चली जाएगी। अगर पेन है तो दोबारा मैं बोलता हूँ डॉक्टर को दिखाओ। ऐसे करके आप वज्रासन बैठ जाओ। और इस आसन की एक खास बात यह है, इसको बोलते हैं वज्र आसन, और ये एक लौता ऐसा आसन है जिसको आप खाना खाने के बाद भी कर सकते हो। लाइक आपने रात को खाना खाया और उसके बाद भी आप इसको परफॉर्म कर सकते हो। तो ये 2-3 स्ट्रेच थे जो मैं आपको बताना चाहता था। ये बहुत छोटी वीडियो है, पर लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। और जैसे आप लोग इतना प्यार देते हो मेरे को हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल रहूँगा आपके लिए हमेशा। और आप ऐसे अपना प्यार बरकरार रखो। आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना मत भूलना। और नेक्स्ट वीडियो में कौन से टॉपिक पे ना हो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।